गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू मार्क वर्ड चैनल। आज के इस वीडियो में मोबाइल का जो कीबोर्ड है उसे का जो साउंड है वो साउंड हम कैसे चेंज करेंगे इसके बारे में बहुत छोटा सा वीडियो है। वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखें और समझें। तो आपको ये कीबोर्ड का साउंड चेंज करने के लिए कोई भी ऐप को ओपन करना पड़ेगा। यहाँ व्हाट्सएप को लेते हैं, वहाँ आप अपना व्हाट्सएप का ऐप ओपन करेंगे। वहाँ कोई भी कॉन्टेक्ट है या आपका रिलेटिव है या फ्रेंड्स है उसका कोई प्रोफाइल है उसे ओपन करेंगे। यहाँ कीबोर्ड को ओपन करेंगे। कीबोर्ड पर जो सेटिंग का ऑप्शन आप देख रहे हैं, ये सेटिंग के ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन आ जाएगा प्रीफरेंसेज के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ आ जाएगा साउंड ऑन की प्रेस। साउंड ऑन की प्रेस ये जो अभी ऑफ है इसको सिंपली आपको ऑन कर देना है। ऐसे आप ऑन कर देंगे, उसके नीचे जो आप देख रहे हैं वॉल्यूम ऑन की प्रेस, तो यहाँ आप जितना वॉल्यूम रख सकते हैं। चलिए, तो यहाँ मैं पूरा 100 का 100 कर दिया हूँ। आपको जितना जो चॉइस है उतना आप रख सकते हैं। इस तरह से हम कीबोर्ड का साउंड डिफरेंट कर सकते हैं, यानी कि चेंज कर सकते हैं। जो अभी आप सुन भी सकते हैं, आप अपना जो अभी जो मैं टाइप कर रहा हूँ वो टाइपिंग से आप समझ सकते हैं कि इस तरह से हम अपने कीबोर्ड का साउंड को चेंज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सबको अच्छा लगा है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और ये सेटिंग का इन्फॉर्मेशन आप अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।